सूखी, चिचड़ी, गला घोंटने वाली काली खांसी जो आधी रात के बाद बढ़ती है। खास तौर से बच्चों को परेशान करने वाली खांसी जो दिन के समय तो बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन रात में जैसे ही सिर तकिए को छूता है, खांसी शुरू हो जाती है। खांसी का वेग इतना तेज रहता है कि रोगी श्वास तक नहीं ले पाता है। अंदर की श्वास अंदर और बाहर की श्वास बाहर ही रह जाती है। खांसते खांसते तार वाले बलगम का निकलना या उल्टी का हो जाना। खांसने से गले में खराश और सूखेपन के कारण बोलते समय रोगी की आवाज़ फटी फटी रहती है। खांसते समय रोगी गले से बिल्कुल कुत्ते के भौंकने जैसी आवाज़ निकलती है, इसीलिए इसे कुत्ता खांसी या व्हूपिंग कफ कहते हैं। यदि किसी रोगी के अंदर इस तरह वाली खांसी के लक्षण दिखे तो उसे होम्योपैथी की ड्रोसेरा रोटुंडिफोलिया 30 पोटेंसी की 10 से 15 बूंदें कुछ दिनों तक देने से आराम मिले।